दोस्तों आप देख सकते हैं ट्रैक्टर के पिछले टायर से लेकर अगले टायर पर हम कुछ इस तरीके से टेप को लपेटने वाले, फिर देखेंगे ट्रैक्टर चल पाएगा या नहीं, कि ट्रैक्टर इस टेप को फाड़ पाएगा या नहीं। दोस्तों वीडियो में आने वाला काफी ज्यादा मजा, तो वीडियो में एंड तक यार बने रहिएगा। दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को किया एक्सपेरिमेंट किंग यूट्यूब चैनल वालों ने, तो वीडियो को सारा क्रेडिट रिव्यू नहीं हो जाता। अब चलिए दोस्तों ट्रैक्टर को चलाते हैं, फिर देखते हैं ट्रैक्टर इस टेप को तोड़ पाता है या नहीं। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं जब ट्रैक्टर को चलाया गया तो ट्रैक्टर ने इस टेप को तोड़ दिया।